हाय एवरीवन, दिस इज फुरकान एंड यू वाचिंग आवर यूट्यूब चैनल। सो गाइस, राइट नाउ मैं अनुसाया गोट फार्म पे माशाल्लाह। असलम भाई अस्सलाम वालेकुम। असलम भाई, क्लाइमेट ने भी बहुत अच्छा साथ दिया अपने को, बारिश ने हुई है, मौसम बहुत अच्छा है और माशाल्लाह जहाँ तक देखो वहाँ तक खाली अपना ही फार्म दिख रहा है, बाकी कोई दिख ही नहीं रहा है। कुछ नहीं है। गांव के एकदम गिन के लोग रहते रहेंगे यहाँ पे, क्या बोलते हैं? नहीं, गांव वाले हैं उधर, यहाँ से 1 किलोमीटर है गांव, और इधर अगर बाजार भी जाने का तो 14-15 किलोमीटर है। लेकिन मैंने वो जो शूट किया हो ना, हाँ, पटरी का, हाँ, लोगों को देखने मजा आ जाएंगे। हाँ, वो गांव है उधर, वो पट्टी। अच्छा, ये वीडियो में क्या दिखने वाले असलम भाई? ये अपनी बकरी है, इसमें सुजत की और पतीरा बकरी है। अच्छा, पंजाबी भी है? हाँ, एक पंजाबी, 2 है। हाँ, लेकिन हालत में एकदम कमजोर है क्यों ऐसा? ये बहुत बीमार थी ये। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, अच्छा, ये बहुत ज्यादा बीमार थी। हाँ हाँ हाँ, लेकिन ठीक होगी अल्हम्दुलिल्लाह। देखो अभी खाती पीते सब जानो माशाल्लाह। ये कोटा, ये बकरी कौन सी है? गोल सिंह वाली? ये मालवा है, वो गोल सिंह वाली। ये ना, हाँ, ये कोटा और हैदराबादी क्रॉस है। कहाँ नस्ल निकली यार माशाल्लाह, जबरदस्त। गाभण हो चुकी है, इसकी आँख भी पूरी वाइट है भाई, इसकी आँख भी पूरी वाइट होगी। अच्छा, अभी इसको कौन सा बकरा लगाया आपने? इसको ना अपन पतीरा लगाए थे। माशाल्लाह, अभी रिजल्ट आने में टाइम? हाँ, नहीं आएगा, एक 1.5 महीने में आ जाएगा। अच्छा, सारे बकरे गए यार, ये सारी बकरियां हैं? पूरी बकरी है। ये देना नहीं है ना इसमें से कुछ भी? नहीं, इसमें से कुछ अगर बकरी अगर लग रही है तो दे देंगे। अच्छा, छोटे जो बच्चे इनके वो नहीं। ये मक्की चीना वो बकरा है, अपने पास पैदा हुआ था? अपने ये देखो, ये बोर से क्रॉस है, ब्लैक एंड व्हाइट। ये वाली कौन सी बकरी, कौन सी थी उसकी? ये बकरी है माशाल्लाह, जितने बकरे एक्टिव है ना, बकरियां इतनी क्यों नहीं एक्टिव है? क्योंकि ये बकरी है ना, ऐसा है? बकरी इतना वो नहीं रहती। अभी इनको भागने के लिए बोले कि तो पूरा भाग के किधर भी जाएंगे। ऐसा है? हाँ, देखने का तो भगा देंगे। नहीं, बाद में देखेंगे इंशाल्लाह। और ये बकरा है ना अपना, हाँ, जबरदस्त। ये देंगे? देंगे नहीं, वो रखने का अभी बच्चा हो, पाल के बड़ा करेंगे उसको, फिर देंगे। हम तो आपके देने के लिए बैठे। माशाल्लाह। ये पतीरा? वो पतीरा देने की नहीं, अभी वो पाल के बड़ा करके देंगे। वो जबरदस्त है। ये ज्यादा करके ये वीडियो में कुछ देना ही नहीं है, बस एक शौक के हिसाब से इन्होंने क्या क्या रखे। ये कौन सी बकरी है? गोल सिंह वाली 17 नंबर की। ये 17 नंबर की, ये कोटा ही है। ये वाली, वो वाली, वो मालवा है। वो मालवा है? हाँ, मालवा क्वालिटी में यार वो, ये वाली। तुम बोलते थे मैं जितना वो लोग भागते थे ना उतना ये सब ये भी भागेंगे, लेकिन कैसा ना, ये शांत जानवर है। ये पंजाबी 2 बकरी है आपके पास? हाँ, 2 है। दोनों भी अच्छे वो क्वालिटी गाभन है, बच्चा डालने पे आई है। अच्छा, कौन से किससे गाभन है? ये अपन सूरत से क्रॉस किया। क्रॉस क्यों नस्ल निकाल रहे हो? ओरिजिनल क्यों नहीं लगा रहे आप? पंजाबी का क्रॉस नस्ल अपन देखेंगे क्या रिजल्ट है इसका। सही है। हाँ, ये बकरी मुझे बहुत पसंद आई पर्सनली, कोटा वाली, कोटा क्रॉस। ये ना, हाँ, बहुत खूबसूरत है। वो अभी वो गाभन हो गई बच्चा डालने पे। अगर एक कोटा बकरा और क्रॉस करोगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट आ अभी जाएगा। लाएंगे ना, कोटा बकरा हम भी लाएंगे। कोटा हमारे सेठ का भी शौक है, कोटा रखने का। हाँ, अभी हमको अभी सेठ हमारे आने वाले हैं। अच्छा, और जब सेठ हमारे आएंगे तो अपन उनसे डिसाइड करेंगे ना कुछ। नहीं लेकिन माशाल्लाह चीज लाने का, क्योंकि सही में बताऊं, सारे बहुत बकरे देखा हूं मैं, क्वालिटी के मामले में ना बहुत अच्छा लगा। इतना दूर आने के बाद भी है ना, मेरे एक्सपेक्टेशन इतना नहीं था। बोला एकदम ज्यादा दूर है, ज्यादा से ज्यादा बोर रहेंगे, पंजाबी रहेंगे। यहाँ पे आने के बाद देखा ना, अच्छे क्वालिटी में सोजत देखा मैंने। अपने इधर स्टानियन बोर भी थे। हाँ, 3-4 थे, वो बिक गए। अच्छा, असलम भाई, अभी तक आपने कितने 20-22 साल गुजारे हो इसमें से, तो आपको मतलब अंदाजा लगता रहेगा ना कौन सा बकरा क्या बनेगा करके? वो तो पूरा परफेक्ट मालूम पड़ जाता है। अच्छा, तो काफी लोग को ये दिक्कत आती है कि फीमेल पालना बहुत थोड़ा रिस्की है बकरा पालने से। नहीं, कुछ रिस्की नहीं है। कैसा ना, देखो ध्यान तो सब पे देना पड़ता है। सही बात है। अगर अपन ध्यान नहीं देंगे तो कैसा बनेगा। अच्छा, लेकिन इन पे ध्यान देना पड़ता है बकरियों की। मतलब अगर ये ज्यादा भी मोटी हो गई तो भी बच्चा इनका सक्सेस नहीं होता है। ऐसा है क्या? और अगर ये बच्चा डाल दिया और कचरा अगर नहीं गिराई थी, अगर ये जो कचरे डालती ना, जो बच्चा डालने के बाद अगर कचरा नहीं डालती ना, तो भी नुकसान है बकरियों के ऊपर, मतलब खतरा है। अच्छा, वो कभी भी बीमार पड़ के मर सकती। तो ये बकरी जब गाभन रहती है तो लोग बोलते हैं अलग से रखना पड़ता है, उसको अलग से संभालना पड़ता है। आपने तो सब एक साथ? हाँ, मैं एक साथ में रखता हूँ। कैसा, क्योंकि अपने जानवर ना कोई किसी को मारता नहीं है। कैसे? क्योंकि सब साथ में रह के, मतलब ठीक एकदम वो सेट हो गया ना, तो इसकी वजह से एक दूसरे को कोई मारते नहीं। जो मारा मारी करते ना, उसको अलग रख देते। अच्छा, आपने बोर की बकरियां और ये बकरियां अलग रखे? क्यों ऐसा? क्यों ऐसा? बोर की हाइट कम है और इसकी हाइट ज्यादा है ना, तो ये कैसा ना,
बोर बकरियां उनके बीच में दब जाती है। अच्छा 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 ऐसे है। अच्छा। और ये बच्चा देने के बाद इनको अलग करना पड़ता है? बच्चा देने के बाद नहीं, हम अपन अलग नहीं करते, उनके साथ में ही हाँ, रखते हैं? उनके साथ में रखते हैं। हाँ, सिर्फ बच्चे को हम अलग कर लेते 2-4 अलग दिन कर के दे लिए। 2-4 दिन के लिए। हाँ, 2-4 दिन के लिए, मतलब इतना दूध नहीं मिलना चाहिए ज्यादा। अच्छा। और खराब अगर हो सकती है। बकरी आपके मतलब ऐसा पूरा लाइफ में कभी ना कभी आप इतने साल गुजारे हो तो ऐसा कभी हुआ रहेगा ना कि बकरी को दूध नहीं है, तो वो उस टाइम पे क्या करते हो? अपनी इंजेक्शन मारते ना कैल्शियम का। किसको, बकरी को? हाँ, बकरी तो दे देती है को। हाँ, दूसरे दिन? दूध आ जाता है, वाइमरल और इसको कैल्शियम का लिक्विड भी आता है। हाँ हाँ। और अगर अपन से ज्यादा वो है तो अपन एक कैल्शियम का इंजेक्शन आता है, अपन इंजेक्शन भी मार देते हैं। तो उससे आता है? हाँ, दूध आता है ना बकरी को। अपनी सब बकरियों को दूध भरपूर है। अच्छा। वो देखो, अभी वो बकरी बच्चा डालने वाली है, पंजाबी देखो आ रही है आपके पास। हाँ हाँ हाँ। ये बच्चा डालने पे उसका तन देखो पहले। अभी नहीं, इन केस होते रहते हैं ना, आपको ही मालूम है ना कि बकरी दूध नहीं देती है, फिर वो बच्चा एकदम ग्रोथ नहीं कमजोर लेता हो है। जाता है। हाँ। फिर अपने पास ऐसा लगा कोई बच्चा की कमजोर है? नहीं नहीं, मैं वही देख के बोला यार, आपसे लोग जानना चाहेंगे ना भाई, क्योंकि आप ब्रीडिंग सेटअप चला, ब्रीडिंग सेटअप कोई आसान काम नहीं है। बकरा तो हर कोई बना लेगा, जी। लेकिन ब्रीडिंग सेटअप चलाना एक अलग उसका ये देखो, लेवल ये है। अपने घर की बकरी के बच्चे हैं, लगते क्या आपको कि कोई ऐसा है? नहीं नहीं नहीं, डॉट। मैंने जहाँ तक सुना था कि भाई राजस्थान के बकरे राजस्थान में ही बड़े होते हैं, लेकिन आज आपके पास मालूम पड़ा कि अभी मैंने तो आपको दिखाया 70-80 किलो का बकरा, और भी ऐसे बच्चे हैं मेरे पास 35-40 किलो 50 किलो के। अच्छा। हाँ, अपन ऐसा कुछ नहीं है अपने, मतलब ये देखो अभी तो आपके सामने ही खड़े, ये देखो अपने घर की बकरी है वो। और ये मक्की चीना भी आपके इधर का ही है हाँ, ना? अपने इधर ही पैदा हुआ ये तो सब। माशाल्लाह आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि बकरे भी काफी हेल्दी है। बच्चा लेके आ रहे, उसका बच्चा लगा लो। अपने पास तो ज्यादा बच्चे हैं इन लोग के, कम से कम 25-30 बच्चे हैं। 10-12 बकरी, 25-30 बच्चे। अच्छा असलम भाई, कुछ कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि ब्रीडिंग सेटअप चलाने से अच्छा बाहर से बकरा के मंगाने के बाद बेचेंगे तो उसमें ज्यादा पैसा है। वो भी महंगा पड़ जाता है। आज के डेट में अनाज महंगा, हरी पत्ती महंगी, ट्रांसपोर्ट महंगा, फिर वो कांटा करने का इधर, फिर कांटा उधर के, मतलब वो महंगे पड़ जाते हैं बकरे, सही ऐसा बात कुछ है। नहीं है। अच्छा, तो ब्रीडिंग सेटअप के लिए लेकिन रुकना पड़ता है ना 6 महीने? रुकना पड़ता है, लेकिन कैसा ना, उसमें एनी टाइम आपको अगर बेचने का है, तुम साल के 12 महीना धंधा कर सकते हैं बच्चे का। हाँ। अगर आज के डेट में ये बच्चा बेचेंगे तो 10 से 12 हजार रुपए का बच्चा है। अच्छा, मक्की चीना। ये हाँ पार्ट हाँ अगर हाँ। आज भी बेचेंगे ना तो 14 से 15 हजार रुपए की पार्ट है। नहीं, सही है। पेवर सुजत की गुलाबी चमड़ी की। अच्छा। ये बच्चा देखो, वो वाला 1 महीने का बच्चा है, उसका बच्चा आराम है। से ये रे उठा भाई। के रख। ये इसका बच्चा है, देखो। अरे माशाल्लाह, 1 महीने का इतना बड़ा? 1 महीने का बच्चा है। माशाल्लाह भाई। 1 महीने का बच्चा है, देखो। खूबसूरती, शाइनिंग देखो। नहीं नहीं है भाई। तो हर एक चीज देख रेख के ऊपर रहती है, ऐसा कुछ नहीं है। ना असलम कैसे, आपको काफ़ी पुराना नॉलेज है ना, अभी इतने साल से कर रहे हैं आप, तो आपको ज़्यादा जानकारी देंगी। बकरियों में मैं ज़्यादातर देखता हूँ ना तो लोग गचक जाते, बकरा तो बना लेते अच्छा खासा। मेहनत करनी पड़ती है, हर एक चीज के पास तो मेहनत, सबसे बड़ी चीज मेहनत है। तो उसको कुछ ऐसा अलग खिलाना पड़ता है वो बकरे से रिलेटेड? अलग बकरी को? कुछ नहीं देते हम लोग बकरियों को। अच्छा। बस बकरियों को दवा ट्रीटमेंट पे ध्यान देना पड़ता है, अच्छा। क्योंकि बकरी कैसा ना एकदम नाजुक रहती है, हम्म। और वो बच्चा डालने के बाद ना एकदम कमजोर पड़ जाती है। फिर वो बकरी बच्चा डाली, आप उस पर ध्यान नहीं दिए, खा रही है, फिर वो ऑटोमेटिक अचानक एकदम से खाना बंद कर देती है। अच्छा, आपके पास कुछ कुछ बकरियां रहेंगे ना, जो 2 बकरे दिए रहेंगे, 3 बकरे दिए रहेंगे? हाँ, है ना। अभी ये जो बकरी है ना, हाँ हाँ हाँ। ये 2 भाई है, वो मक्खी चीना भी इसका भाई है। क्या बात कर, मक्की चीना में इतनी ग्रोथ नहीं जितनी इसमें? हाँ, मतलब कैसा ना, ये जबरदस्ती ज्यादा दूध पी जाता है ना उसका। और ये देखो, ये जो है ना, ये पतीरा, हाँ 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 इसका एक बहन और है ऊपर। हाँ। पतीरे की देखो, इसको राजनपुरी पतीरा बोलते हैं। इसकी वाइट सिंग, पूरी वाइट, पूरी चमड़ी वाइट, पूरा बाल वाइट, एक भी देखो किधर काले का पीले का धब्बा है क्या किधर? नहीं नहीं भाई, हाँ, मक्की, ऐसा मेरे है। को मक्की चीना बहुत पसंद आया यार। वो बच्चा माशाल्लाह, उसको हाथ में लो ना असलम भाई, आएगा हाथ में, एकदम। जबरदस्त। इधर देख, बोलो 20 किलो का बच्चा है।